Friends, subscribe my channel Netbook of Physics and press bell icon for latest update. Refrigerator. Refrigerator is a device which is used to cool the things. So basically रेफ्रिजरेटर के अंदर एक वर्किंग सब्सटेंस होता है जो कि एक लोअर टेम्परेचर के ऑब्जेक्ट से, जिसको हम बोलते हैं सिंक, उससे वो हीट को एक्सट्रैक्ट करता है और एक हाई टेम्परेचर सराउंडिंग के अंदर उस हीट को वो रिजेक्ट करता है. So there is a sink at lower temperature T2. There is a working substance. This working substance extracts Q2 amount of heat with the help of external work. क्योंकि हमको पता है कि हीट अपने आप लोअर टेम्परेचर ऑब्जेक्ट से हाई टेम्परेचर ऑब्जेक्ट की तरफ कभी भी फ्लो नहीं करती है. सो हीट को लोअर टेम्परेचर ऑब्जेक्ट से हाई टेम्परेचर ऑब्जेक्ट पे फ्लो करवाने के लिए हमको एक्सटर्नल वर्क की रिक्वायरमेंट होगी. सो ये एक वर्किंग सब्सटेंस है जो कि इस लोअर टेम्परेचर सिंक से T2 Q2 अमाउंट ऑफ हीट को एब्जॉर्ब करता है विद द हेल्प ऑफ एक्सटर्नल वर्क, एंड आफ्टरवर्ड्स ये Q1 अमाउंट ऑफ हीट को एक हाई टेम्परेचर सराउंडिंग्स, जिसको हम सोर्स बोल रहे हैं, इसके अंदर उसको रिजेक्ट करता है. सो दिस इज द ब्लॉक डायग्राम ऑफ ए रेफ्रिजरेटर. अब रेफ्रिजरेटर का जो इंटरनल वर्किंग होता है, उसके अंदर रेफ्रिजरेटर के अंदर एक कंप्रेसर होता है और कूलिंग कॉइल्स होती हैं. सो बेसिकली जो कंप्रेसर होता है वो गैस को हाई प्रेशर पे कंप्रेस कर देता है, और जो हाई प्रेशर पे जो कंप्रेस्ड गैस होती है वो कूलिंग कॉइल्स में से पास की जाती है. सो जब गैस कंप्रेस्ड गैसेस कूलिंग कॉइल के अंदर जाती है तो गैस का एक्सपांशन होता है. सो वी नो जब भी गैस का एक्सपांशन होगा तो जो सडन एक्सपांशन होता है, सो एडियाबेटिक एक्सपांशन होगा, सो गैस का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत लो हो जाता है, तो गैस कूल हो जाती है. सो कंप्रेस गैसेस को जब हम कूलिंग कॉइल्स में से पास करवाते हैं तो गैस का सडन एक्सपांशन होता है. सो एज ए रिजल्ट टेम्परेचर ऑफ द गैस डिक्रीजेज. सो गैस कूल हो जाती है और वो जो कूल्ड गैसेस होती है वो रेफ्रिजरेटर के अंदर सर्कुलेट की जाती है. तो रेफ्रिजरेटर के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट्स हमने रखा है, तो वो जो गैस है उन ऑब्जेक्ट्स के अंदर से वो हीट को एक्सट्रैक्ट कर लेगी, क्योंकि गैस का टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है. और उसके बाद में वो जो गैसेस जिन्होंने हीट को एब्जॉर्ब किया हुआ है वो वापस से कंप्रेसर तक आती हैं, और उन गैस के पास जो हीट होती है वो वापस से सराउंडिंग के अंदर निकल जाती है. सो ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती रहती है. तो एज ए रिजल्ट फ्रिज के अंदर जो भी आर्टिकल्स या ऑब्जेक्ट्स जो हमने रखे हैं उनका टेम्परेचर कंटिन्यूसली डिक्रीज होता जाता है. तो इस तरह से वो ऑब्जेक्ट्स रेफ्रिजरेटर के अंदर कूल होते हैं. तो यहाँ पर जो वर्किंग सब्सटेंस है ये अगेन साइक्लिक प्रोसेस के अंदर चलता है. सो जो प्रोसेस साइक्लिक प्रोसेस के अंदर है, सो चेंज इन इंटरनल एनर्जी विल बी इक्वल टू 0. सो वी कैन राइट एज द सिस्टम returns to its initial state, so delta u is equal to 0, delta u or du is equal to 0. Now we consider let Q2 is equal to amount of heat extracted per cycle. Q1 is the amount of heat rejected per cycle, and W is equal to work done on the system per cycle. सो जो dq होगा, dq विल बी इक्वल टू Q2 माइनस Q1,
एंड डी डब्ल्यू इज इक्वल टू माइनस डब्ल्यू। डी डब्ल्यू को हम माइनस डब्ल्यू ले रहे हैं बिकॉज वर्क इज डन ऑन द सिस्टम, या एक्सटर्नल वर्क डन करा है सिस्टम के ऊपर जो वर्क होता है डेट इज नेगेटिव, एंड डी यू इज इक्वल टू 0। सो फ्रॉम फर्स्ट लॉ डी क्यू इज इक्वल टू डी यू प्लस डी डब्ल्यू। सो डी क्यू इज इक्वल टू Q2 माइनस Q1, डी यू चेंज इन इंटरनल एनर्जी इज 0 and it is equal to dW and plus dW, that is minus of W. So W is equal to Q1 minus Q2. Coefficient of performance of a refrigerator. Coefficient of performance of a refrigerator is denoted as beta, and it is defined as the ratio of heat extracted per cycle to the energy spent per cycle. So coefficient of performance beta is the amount of heat extracted per cycle. So Q2 is the amount of heat extracted per cycle and divided by energy spent per cycle. Energy spent is equal to external work done per cycle. So beta is equal to Q2 divided by W. So beta is equal to Q2 divided by W is Q1 minus Q2. So this one equation we can write. Now यदि यहाँ पर हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के अंदर यदि हम Q1 का डिवाइड कर लें, सो बीटा विल बी इक्वल टू Q2 डिवाइडेड बाय Q1, यहाँ पर Q1 डिवाइडेड बाय Q1 माइनस Q2 बाय Q1. So from here beta will be equal to Q2 by Q1 and divided by Q1 by Q1 is 1 minus Q2 by Q1. अभी हमने हीट इंजन की एफिशिएंसी के अंदर पढ़ा था, हमने डिराइव करा था कि डेट Q2 बाय Q1 इज इक्वल टू T2 बाय T1. सो ये रिजल्ट हम यहाँ पर भी यदि यूटिलाइज करें, सो बीटा विल बी इक्वल टू इंस्टेड ऑफ Q2 बाय Q1 it will be T2 by T1 by 1 minus T2 by T1, and on simplifying we can write it as T2 divided by T1 minus T2 in terms of temperature. So यहाँ पर ये जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ ए रेफ्रिजरेटर, इसकी वैल्यू 1 से ज़्यादा होती है. हीट इंजन के अंदर हमने देखा था कि उसकी हीट इंजन की एफिशिएंसी हमेशा 1 से कम होगी, लेकिन जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है उसकी वैल्यू 1 से ज़्यादा होती है. बेसिकली ये जो वैल्यू होती है 1 और 10 के बीच में लाई करती है. सो यहाँ से जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है इज इक्वल टू इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू T1 माइनस T2, वेयर T1 इज द टेम्परेचर ऑफ the source which is source or surroundings, and T2 is the temperature of sink inside the temperature inside the refrigerator. So coefficient of performance यदि ज़्यादा होगा, ज़्यादा कब होगा, जब जो सराउंडिंग्स है और जो सिंक है उसके बीच में टेम्परेचर डिफरेंस कम होना चाहिए. तो जब एक रेफ्रिजरेटर लॉन्ग टाइम तक वर्क करता है तो कंटिन्यूसली हीट उसके अंदर से रिमूव होती जाती है, तो उसके अंदर आइस का फॉर्मेशन होता जाता है. सो जो टेम्परेचर है T2 की वैल्यू डिक्रीज होती जाती है, जबकि जो T1 है, जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है, वो ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है. सो ये जो डिफरेंस होता है T1 माइनस T2, इसकी वैल्यू इंक्रीज हो जाती है. सो एज ए रिजल्ट जो बीटा है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, ये डिक्रीज हो जाता है. सो यदि हम रेफ्रिजरेटर को हम डीफ्रॉस्ट कर देते हैं, तो डीफ्रॉस्ट करने के कारण वापस से जो रेफ्रिजरेटर का जो टेम्परेचर है T2 इनसाइड द रेफ्रिजरेटर, वो इंक्रीज होता है. तो ये यहाँ पर जो टेम्परेचर डिफरेंस है T1 माइनस T2, ये डिक्रीज होता है. सो जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है वो अगेन इंक्रीज हो जाता है. तो रेफ्रिजरेटर की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए उसको टाइमली डिफ्रॉस्ट करने की ज़रूरत होती है. नाउ
relation between efficiency of heat engine and coefficient of performance of a refrigerator. So beta is equal to T2 by T1 minus T2 and eta is equal to 1 minus T2 by T1. सो T2 बाई T1 को इस तरफ लेकर के आते हैं. सो T2 बाई T1 इज इक्वल टू 1 माइनस एटा. सो यहाँ पर दोनों तरफ T1 का डिवाइड कर लेते हैं. सो T1 बाई T1 माइनस T2 बाई T1. सो बीटा इज इक्वल टू T2 बाई T1. सो T2 बाई T1 की जगह 1 माइनस ईटा सब्स्टिट्यूट कर देते हैं. T1 बाई T1 इज 1 एंड 1 माइनस T2 बाई T1 की जगह 1 माइनस ईटा. सो बीटा इज इक्वल टू 1 माइनस ईटा डिवाइडेड बाय ईटा. सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन coefficient of performance and efficiency of heat engine. A refrigerator has to transfer an average of 263 joule heat per second from temperature at minus 10 degrees Celsius to 25 degrees Celsius. Calculate the average power consumed. So the temperature of the sink is minus 10 degree Celsius. So minus 10 plus 273, that is equal to 263 Kelvin. Temperature of source is 25 degree, that is 25 plus 273, that is 298 Kelvin. And 263 joule of heat is transferred. So रेफ्रिजरेटर के अंदर जो ट्रांसफर होता है वो लोअर टेम्परेचर ऑब्जेक्ट से हाई टेम्परेचर ऑब्जेक्ट की तरफ होता है. सो द अमाउंट ऑफ हीट एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द रेफ्रिजरेटर Q2, that is equal to 263 joule. Now we have to calculate the average power. So work done per second is power. So work we have to calculate. Now रेफ्रिजरेटर का जो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है बीटा. सो बीटा इज इक्वल टू Q2 डिवाइडेड बाय W and it is equivalent to T2 by T1 minus T2. So W we have to calculate. So from here W will be equal to Q2 into T1 minus T2 and divided by T2. So work is equal to Q2. Q2 is 263 into T1. T1 is 298 minus T2. T2 is 263 and divided by T2. So T2 is again 263. So 263 gets cancelled and 298 minus 63 is 35. So work needed is 35 joule. So power is equal to 35 joule per second.